वाओ, फाइनली मेरी न्यू वॉशिंग मशीन आ गई। अब मैं इसमें कपड़े धो के देखती हूँ। चलो इसे धो के देखती हूँ। हाँ, ये दो कपड़े कैसे हो गए? मैंने तो एक ही डाला था। हो सकता है पहले से ही हो। ये रैबिट भी बहुत गंदा हो गया, इसे धो देती हूँ आज। ये दो रैबिट कहाँ से आए? लगता है ये मैजिकल वॉशिंग मशीन है। मम्मा मेरा टायर डबल कर दो। ये भी डबल हो गया। ये तो दो मोबाइल आ गए। ये तो मैजिकल वॉशिंग मशीन है। चलो मैं अपने गहने डबल कर लेती हूँ। ये हाँ, ये डबल कैसे नहीं हुई? ये वॉशिंग मशीन को क्या हो गया? ये डबल क्यों नहीं कर रही है? ये केवल 5 बार ही तुम्हारी चीजें डबल कर सकता है। क्या?